अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज हम जा रहे हैं जी अपनी गाड़ी के काम शाम करवाने। इंजन ऑयल ट्यूनिंग और कंपाउंड पॉलिश, थ्रोटल ट्यूनिंग, इंजन ट्यूनिंग सब करवाएंगे। कंपाउंड पॉलिश वगैरह, एक टायर भी हमारा ब्लास्ट हो गया था वो भी चेंज करवाएंगे। तो सारे काम करवाते हैं। तो चलते हैं एक वर्कशॉप अपनी, तो चलते हैं उधर। और ये बस पहुंचने वाले शोरूम। सो गाइस हम ये पहुंचे हैं अपनी वर्कशॉप। ये रही गाड़ी अंदर जा रही है, इसके फिर बाद हम जाते हैं अंदर। वो काम होने लगा, इंजन ऑयल से फिल्टर सब चीज़। डबल ये भी आ गया एक और, ये सी फिल्टर आ गया जी। हाय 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 हाय। और एक आ जाएगा इंजन ऑयल अपना। चेक करें। हाय हाय। सो गाइस चेक करें कितना मट्टी मट्टी हुआ हुआ है। तो काफ़ी अर्से बाद ही लगता है ट्यूनिंग हो रही है, वाकई अर्से बाद ट्यूनिंग हो रही है हमारी। ये नया फिल्टर लग रहा है। चलो साईं। फुल मंडी लगी हुई इधर भी बजान, और इधर गाड़ियाँ रिपेयर हो रही हैं। फिल्टर ने अपना, और ये रही जी सारी इंजन। पेट्रोल निकला जी हमारी गाड़ी में से। अल्लाह जी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी बेहतरीन हो गई थी। सर्विस कर ली है, इसी फिल्टर चेंज हो गया अल्हम्दुलिल्लाह से। और चलते हैं फिर। अब इसका अगर टायर अलाइनमेंट, बैलेंसिंग और टायर चेंज करवाने हैं, तो जो फट गया था, तो चलते हैं चेंज कराते हैं उसको। The next day. सो गाइस हम आ गए हैं जी अपने टायर शायर चेंज करवाने। एक नया टायर लेगा और अलाइनमेंट और बैलेंसिंग होगी टायर की। टायर उतर गया टायर, उतर गया जी, उतर गया टायर। भी दूसरी साइड वाला उतरा है, ठीक है गाइस। तो वो पहले व्हील बैलेंसिंग होगी उसकी, ठीक है, और फिर अलाइनमेंट होगी, फिर वो लगाएंगे एक एक करके, ठीक है। वो अपना मेरा से नया टायर लग गया वो, ठीक है। पहले सारे इधर ही रखते रहेंगे, तो फिर आखिरी में एंड पे सारे लगाएंगे टायर। भाई यहाँ पर हमारा नया टायर लग रहा है, ये पुराना है। और गाइस ये वाला नया टायर हमारा पीछे लग रहा है। तो नया टायर हमेशा पीछे ही रखते हैं, पीछे ज़रा मेरा लेवल होती है चीज़। वज़न ज़्यादा सारा मेरे ख्याल पीछे होता है, इसलिए पीछे नया टायर ही लगाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह गाइस टायर हमारे सारे बैलेंसिंग हो गई है, सिर्फ एक टायर रह गया, वो लग जाएगा और फिर हम निकलते हैं एसी सही करवाने हैं। A few moments later. ये देखें ये लीक है, तो ये चेक करें जी। फुल इंजन सही है। चेक करो, आयल आया, वो सामने भी आयल आया, वो नहीं अच्छा नजर आ रहे हैं, वो दो पाइप हाँ आ रहे हैं आयल आया उसका।
और यही मसला है इसका, हाँ जी, गैस लीक हुई है। गैस लीक हुई है। हाँ जी, गैस का में उसकी वजह से कूलिंग नहीं होती। अच्छा, वो रिंगशिंग लीक है, वो डालते थे, ये एक पाइप लीक है, ये पाइप लगा डालते हैं। तो वैसे इसी टोंकी नहीं को करता है, एक तो पाइप लीक है और गैस थोड़ी हुई है। कंप्रेसर का ऑयल पूरा करेंगे। कंप्रेसर सही है ना यार, ये भी देखना ना। कंप्रेसर तो ठीक है, अच्छा, बस ट्रिप नहीं करता तो फिर ठीक है, ट्रिप तो नहीं करता, बस ठीक है। वही मैंने आपसे पहले पूछा, ट्रिप तो नहीं करता। ट्रिप तो नहीं करता। गाइस हमारा रिंग चेंज हो रहा है, पाइप चेंज हो रहा है, वही लीक है पाइप हमारा जो इसी पे कनेक्ट करता है जो। ये गाइस अंदर से भी सफाई हो रही है अच्छे तरीके से। इसके फिल्टर तो हमने नया लगवाया है, फिल्टर तो ये वही रहने देंगे, बाकी ये सही साफ़ हो रही है अंदर से, क्लीनिंग प्रोसेस ऑन हो रहा है जी। जी गैस भरी जा रही है इस पर अब। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह गाइस, एसी ट्यूनिंग, एसी वाला काम, टायर वाला काम सब हो गया, सिर्फ कंपाउंड पॉलिश रह गई है। The next day. कंपाउंड पॉलिश हो रही है गाइस, ये बफ वाली है। A few moments later. सो गाइस ये अब हम गाड़ी धुलवा रहे हैं, मैं फुल थक गया हुआ हूँ, अब लेटा हूँ भाई के साथ। चलो भी शुक्र है भाई, रुक गई है, 14 का पूरा होगा अब। ओए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, चलाते हैं ये गाड़ी। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। माशाल्लाह, इतनी खुशी मेरी ज़िंदगी में आज तक नहीं है जितनी गाड़ी का बड़ी खुशी हुई है। नहीं अल्लाह खैर होए, वाजद साहब ने फुल करा दी थी गाड़ी। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस, चेक करें भाई, मैं फुल मॉडिफाई हो गई है अपने, हमने ये भी ले लिए हैं इसे कवर्स। मैं कहता हूँ भाई मॉडिफाइड हो गई गाड़ी, फुल अभी कर दिया जी, चिकनी हो गई गाड़ी अपनी। मैं कहता हूँ एसी भी बड़ा लेवल हो गया, काम लेवल गाड़ी हो गई है। कंपाउंड पॉलिश, ट्यूनिंग श्यूनिंग सब ओके। अरे हाय, इंटरनल पॉलिश भी हुई हुई गाड़ी, चेक करते हैं। ओह बाबा जी, ठंडी पका के ठंडी गाइस, बड़ी ठंडी वहाँ फेंक रहा है। तो गाइस यहाँ पर मैं अपनी वीडियो एंड करता हूँ, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग वीडियोस। ओके, अल्लाह हाफिज़। और जो नॉन सब्सक्राइब्ड हैं वो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें लाजमी।